Back to my channel. I'm Sushil Kumar in front of you, and let's again for the new video question number 6 of this exercise 6.5. Or is video mein aapko milenge question number 6, 7 and 8. Okay, so this exercise will be completed. Isse pehle main question number 1, 2, 3, 4, 5 aapko video de chuka hoon. Agar aapne nahi dekha hai to aap usko dekh lijiyega, right? Chaliye padhte hain question number 6 kya hai. Angle Q and R. टू एंगल्स आपको गिवन है, एक एंगल है Q और एक एंगल है R आपके सामने, ऑफ अ ट्रायंगल PQR. नेम ऑफ द ट्रायंगल इज PQR. चलिए पहले एक ट्रायंगल PQR बना लेते हैं. मुझे नहीं पता कि कौन से कैसे एंगल हैं, लेकिन उसके दो एंगल जो है Q एंड R वो आपको दो गिवन है, थर्ड एंगल का हमें पता नहीं है, राइट? सो सबसे पहले हम थर्ड एंगल फाइंड आउट कर लेते हैं. यही थर्ड एंगल फाइंड आउट कर लेते हैं. एंगल एंगल P प्लस एंगल Q प्लस एंगल R, राइट? पहले हम एंगल P फाइंड आउट करते हैं, देन वी विल ड्रॉ द डायग्राम. उसके बाद हम डायग्राम बनाएंगे ताकि हमें कंफर्म हो जाए कि हमें ट्रायंगल कैसा बनाना है अप्रोक्सीमेटली, राइट? सो सम ऑफ द एंगल्स ऑफ ए ट्रायंगल इज ऑलवेज 180 डिग्री. होता है एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ ए ट्रायंगल. यू कैन राइट द प्रॉपर्टी नेम आल्सो हियर. एंगल P यू हैव टू फाइंड आउट. एंगल Q इज 25 डिग्री. And angle R is 65 degree is equal to 180 degree. So angle P is equal to आपके पास क्या हो जाएगा? Angle Q plus 90 degree is equal to 180 degree. So angle P is equal to 180 minus 90 degree. तो बच्चों आपके पास angle P आ गया है 90 degree. 180 minus 90 is equal to 90 degree. Angle P आपके पास 90 degree आ चुका है. Okay? अब देखिएगा हम triangle बनाते हैं. This is also part of this question. आपका solution part यहाँ से शुरू हो रहा है. इन तीनों में से कोई statement true है, कौन सा statement true है हमें बताना है, okay? So देखिए अब हम diagram बनाते हैं. Mean आपको right angle triangle बनाना है. Right angle है P. मुझे पता लग चुका है P पे right angle है. तो अब एक right angle triangle बना लीजिए आप. Like this, okay? This is P. P पे right angle triangle है. बाकी दोनों point आप Q और R कुछ भी ले लीजिए. This is Q and this is R, right? So Q is 25 and R is 65 degree and this is 90 degree. Mean this is right angled triangle. तो अब आपको पता लग गया ये triangle आपका जो है वो right angled triangle है. तो according to Pythagoras देखिए यहाँ पे sides का square given है. और square कब होता है? जब मैं Pythagoras theorem apply करता हूँ. तो हाँ यहाँ पे आप लिखेंगे according to Pythagoras theorem आप क्या लिख सकते हैं? Hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. You can write. So see what is the hypotenuse. This is the hypotenuse. This side. Opposite to the 90 degree angle. So ये QR. आप H की जगह लिख सकते हैं. QR square is equal to PR. P perpendicular. This perpendicular. PQ और आप QP भी लिख सकते हैं. Both are same. Okay. तो आप लिख देंगे यहाँ पे QP का square. प्लस बी बेस आर पी और पी आर स्क्वायर, राइट? तो पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग इस ट्रायंगल में मुझे ये स्टेटमेंट ट्रू मिलता है. अब मैं इस स्टेटमेंट को मैच करूंगा कि मेरे गिवन तीनों स्टेटमेंट में से ये स्टेटमेंट कौन सा है. देखिए क्यू आर स्क्वायर इज इक्वल टू समथिंग. सो वन साइड में क्यू आर है ओनली, तो वन साइड में क्यू आर ओनली मेरे पास यहां पे है बच्चों. ओके, सी चेक करते हैं क्या बाकी सब ठीक है. क्यू पी स्क्वायर PQ square, QP square, both are same. No problem. You can write PQ, you can write QP. आपको तो ये line segment को denote करना है. Okay? आपको इस line segment को denote करना है. PQ भी लिख सकते हैं, QP भी लिख सकते हैं. Both are same. तो उससे confused नहीं होना है. And then RP square. And RP square तो मेरी सारी बातें सच होती है. यहाँ left में ये लिखा हुआ है, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ. ये पूरा आप left में लिख दीजिए, ये right में लिख दीजिए. Q, sorry. QP square plus RP square is equal to QR square. Okay, ये आपके पास statement true हो गया. So you write hence part 2 is a true statement. Okay, part 2 एक true statement है. चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं question number 7 के लिए. 7 question number 7 बच्चों आपके पास है. See question number 7. What is the question number 7? Find the perimeter of a rectangle whose length is 40 cm and one diagonal measure is
41 सेंटीमीटर। देखिए बच्चों आपके पास है एक रेक्टेंगल, सबसे पहले आप डायग्राम बनाइए, देखिएगा इसकी अंडरस्टैंडिंग बनाइए कि क्या है क्वेश्चन मेरे पास। ये एक मेरे पास रेक्टेंगल है जिसका लेंथ जो है दैट इज 40 सेंटीमीटर। हम नेम दे सकते हैं रेक्टेंगल को ए बी सी डी, लेबलिंग कर लीजिए अपने डायग्राम का, राइट। उसके बाद वन डायगनल मेजर इज आल्सो गिवन 41 सेंटीमीटर। कोई भी एक डायगनल लगा लीजिए, दिस वन आल्सो, दिस वन आल्सो, आप कोई भी डायगनल लगा लीजिए। ओके चलिए मैं डायगनल बना लेता हूं, ये वाला, दिस डायगनल इज मेजर, दिस इज गिवन 41 सेंटीमीटर। ओके सो बच्चों अब आपको निकालना है पेरीमीटर। सो व्हाट इज द पेरीमीटर, सॉल्यूशन पार्ट, व्हाट इज द पेरीमीटर ऑफ द रेक्टेंगल, what is the formula to find out the perimeter of the rectangle, perimeter of the rectangle is equal to 2 into l plus b, 2 into length plus b। अब देखिएगा बच्चों ये है आपके पास length is equal to 40 centimeter, right? But आपके पास breadth नहीं है, यहाँ पे आपके पास breadth नहीं है, this is breadth and this is also breadth, ये भी breadth है आपके पास, because in the case of rectangle opposite sides are equal always, तो length आपके पास है लेकिन आपके पास breadth नहीं है। बट वन डायगनल इज गिवन, तो आप ध्यान से देखिएगा जरा, ईच एंगल ऑफ द रेक्टेंगल इज 90 डिग्री ऑलवेज। ओके सो दिस इज, दिस ट्रायंगल इज राइट एंगल ट्रायंगल। ओके हम अगर इस लाइन को एक मिनट के लिए भूल जाएं, देखिए जरा आप देखिएगा इस क्वेश्चन को, आपके सामने बिल्कुल प्योर एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, और राइट एंगल ट्रायंगल में आपको परपेंडिकुलर मिसिंग है, जो परपेंडिकुलर है आपकी राइट एंगल ट्रायंगल का वो आपके रेक्टेंगल का ब्रेथ है। आप पाइथागोरस थ्योरम यूज करिए, आप इसका परपेंडिकुलर फाइंड आउट कर लीजिए। ओके अकॉर्डिंग टू द पाइथागोरस थ्योरम, अकॉर्डिंग टू द पाइथागोरस थ्योरम आपके पास बच्चों होता है एच स्क्वायर इज इक्वल टू पी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर आपके पास होता है, राइट। मीन हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल टू परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। ओके बट यहां पे आपको परपेंडिकुलर फाइंड आउट करना है, सो यहां पे पी स्क्वायर इज इक्वल टू आपके पास हो जाएगा बच्चों एच स्क्वायर माइनस b square। अब b square को left में ले लेंगे, h square minus b square। यहाँ से p square is equal to, ये आपके पास theorem बन जाती है। आपको p निकालना है, p p is ad। आप ad put करेंगे p की जगह, ad ad square is equal to h, h is 41, 41 square minus b base, base is 40 centimeter square। Okay? So अब देखिएगा यहाँ पे क्या condition आ जाती है। अब आपको फाइंड आउट करना है बच्चों 41 स्क्वायर, राइट, 1681 सेंटीमीटर स्क्वायर माइनस 40 स्क्वायर इज 41 स्क्वायर, मीन 41 इनटू 41, 41 को 41 से मल्टीप्लाई करिए 1681 आएगा, एंड 40 स्क्वायर मीन 40 इनटू 40, ये आएगा आपके पास 1600 सेंटीमीटर स्क्वायर। नाउ AD स्क्वायर इज इक्वल टू आ गया बच्चों आपके पास 81 सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके So 81 सेंटीमीटर स्क्वायर, ए डी स्क्वायर इज इक्वल टू हो जाएगा बच्चों 9 सेंटीमीटर स्क्वायर, राइट। ये हो गया आपके पास ए डी स्क्वायर इज इक्वल टू, आप लिखेंगे 81 को, 81 किसका स्क्वायर होता है, 81 इज द स्क्वायर ऑफ 9, तो 9 सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। ए डी इज इक्वल टू क्या होगा आपके पास 9 सेंटीमीटर, आपके पास AD का लेंथ आ गया। ओके AD का लेंथ आ गया आपके पास, अब आपके पास ये लेंथ आ गई है 9, राइट, 9 सेंटीमीटर। अब हम पेरिमीटर निकालेंगे अकॉर्डिंग टू दिस फार्मूला, लेंथ और ब्रेथ दोनों आपके पास है। अब मैं रेक्टेंगल का डायग्राम मेरा जो है कंप्लीट कर देता हूं। ओके सो पेरिमीटर इज इक्वल टू, यू विल राइट हियर, पेरिमीटर इज इक्वल टू 2 इनटू l प्लस b, और लेंथ और ब्रेथ तब आपके पास है, आप फॉर्मूले में वैल्यू पुट करिए और सॉल्यूशन फाइंड आउट करिए। मीन 2 इनटू व्हाट इज लेंथ 40 प्लस व्हाट इज ब्रेथ 9। सो पहले आप क्या करेंगे, ब्रैकेट में प्लस करिएगा। ओके सो नाउ प्लस किया आपने, 40 प्लस 9 49 मल्टीप्लाई कर दीजिए 2 से, दिस इज सेंटीमीटर, 2 9 जा 18, 1 सेंटीमीटर, 2 4 जा 8 और 1 9, 98 सेंटीमीटर आपके पास बच्चों पेरिमीटर आ गया है इस रेक्टेंगल का। ओके तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन इनडायरेक्ट वे में पूछा जा सकता है। यहाँ पे आपसे पाइथागोरस थ्योरम नहीं पूछी गई थी,
बट आपको अपने रेक्टेंगल की ब्रेड्थ निकालने के लिए पाइथागोरस थ्योरम का यूज करना पड़ा। ओके तो इस तरीके से कोई भी इनडायरेक्ट क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, तो हमेशा रेडी रहिए इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 8 लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 डायग्नोस मेजर 16 सेंटीमीटर एंड 30 सेंटीमीटर राइट, देन यू हैव टू फाइंड इट्स पेरीमीटर। आपको इसका पेरीमीटर फाइंड आउट करना है राइट। इस बार आपके सामने जो शेप है, जो क्वाड्रिलेटरल है, दैट इज अ रोम्बस। ओके एक ऐसा पॉलीगन है जो कि रोम्बस है। तो देखिए कैसे यहां पे फिर से आपको सामने वही क्वेश्चन आती है कि आपसे यहां पे पाइथागोरस थ्योरम नहीं पूछा गया है, बट आपको पैरामीटर फाइंड आउट करने के लिए पाइथागोरस थ्योरम का यूज करना पड़ेगा। और उससे पहले मैं आपको बताऊं बच्चों कि आपको क्वाड्रिलेटरल्स की सारी प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए। कैसे भी क्वाड्रिलेटरल में किसी भी तरह का क्वेश्चन बन सकता है। इससे पहले मैंने एक प्रेजेंटेशन डाला हुआ है मेरे चैनल पे, जिसमें सभी टाइप्स के क्वाड्रिलेटरल को मैंने एक्सप्लेन किया है, हाउ मेनी 7 टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल जो मेरे पास होते हैं, सबका प्रॉपर्टी मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आप देख लीजिए और फिर उसके बाद इस क्वेश्चन पे आएंगे। ओके चलिए सबसे पहले डायग्राम ड्रॉ करता हूं मैं। क्या है अकॉर्डिंग टू द गिवन कंडीशन, एक रोम्बस है आपके पास। रोम्बस मीन अ क्वाड्रिलेटरल मेड बाय यूजिंग 4 इक्वल लाइन सेगमेंट्स, मतलब एक बिगड़ा हुआ स्क्वायर टाइप समथिंग होता है। जब आप स्क्वायर को बिगाड़ देंगे तो वो रोम्बस बन जाता है, यानी उसके एंगल आपने डिस्टर्ब कर दिए। ओके एक स्क्वायर था लाइक दिस, उसकी दो जो वर्टिकल साइड थी वैसे थी, आपने उसको डिस्टर्ब कर दिया। ओके सो नेम द लेबल द डायग्राम ए बी सी डी। और अब मैं देखिए डायगोनल्स ड्रॉइंग कर रहा हूं इसके, ये दोनों डायगोनल्स हैं बच्चों। यहां पे आपको और भी प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए डायगोनल रोम्बस की, कि उसकी डायगोनल्स की प्रॉपर्टी क्या होती है। डायगोनल्स ऑफ अ रोम्बस आर नॉट इक्वल, डायगोनल्स ऑफ अ रोम्बस बाइसेक्ट ईच अदर एंड डायगोनल्स ऑफ अ रोम्बस बाइसेक्ट ईच अदर एट 90 डिग्री, ये सब आपको पता होना चाहिए। हर हर टाइप के क्वाड्रेंट की आपको प्रॉपर्टीज लर्न करनी होगी। तो ये एंगल मेरे पास 90 डिग्री बनता है। आप कोई भी रोम्बस बनाइए उसके डायगोनल्स को जॉइन करके देखिएगा, हमेशा 90 डिग्री एंगल बनेगा जहां पे डायगोनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। ये बाइसेक्ट भी करते हैं, मीन दिस हाफ पार्ट ऑफ दिस इज इक्वल टू दिस एंड दिस पार्ट इज इक्वल टू दिस। सो यू हैव गिवन लेंथ ऑफ सॉल्यूशन पार्ट, देखिए मैं करता हूं यहां पे, आपको कंप्लीट लेंथ गिवन है इस डायगोनल का AC। तो AC इज इक्वल टू स्मॉलेस्ट डायगोनल दैट इज 16 सेंटीमीटर, बिकॉज ये मेरा छोटा डायगोनल है और ये मेरा बड़ा है, तो ऑब्वियसली मैं इसको 16 लूंगा और बड़े वाले को 30 सेंटीमीटर ले लेता हूं राइट। सो दिस इज 30। सो अब आपको यहां पे क्या करना है, टेक दिस पॉइंट एज O, ये सारे एंगल 90 बनेंगे, सभी एंगल 90 बन रहे हैं। ओके अब देखिएगा जरा, आपको यहां पे AC जो है 16 सेंटीमीटर गिवन है, बट मुझे BO निकालना है, OC निकालना है, तो आपके पास क्या होगा बच्चों, यहां पे आप लिखिए AO इज इक्वल टू OC, बिकॉज दिस पार्ट इज इक्वल टू दिस पार्ट ऑल्सो, डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर। ओके इज इक्वल टू हाफ ऑफ दिस फुल लेंथ इज इक्वल टू 8 सेंटीमीटर, ठीक है, यानी कि ये हो गया मेरे पास 8 सेंटीमीटर, दिस इज ऑल्सो 8 सेंटीमीटर। ओके अब चलिए आते हैं फिर से BD पे। BD आपको कितना गिवन है, व्हाट इज BD, BD आपको गिवन है 30 सेंटीमीटर। ओके दैट इज 30 सेंटीमीटर। सो BD आप अब आपको इस, हम इस ट्रायंगल में पहुंचना चाहते हैं, ट्रायंगल BCO या OBC कुछ भी लिख दीजिए आप, हम इस ट्रायंगल में आना चाहते हैं। देखिए इस ट्रायंगल में आने का हमारा पर्पस क्या है, अभी आपको पता लग जाएगा। सो BO इज इक्वल टू OD, BO इज इक्वल टू OD इज इक्वल टू 30/2, टेक डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर। ओके सो इट विल बिकम 15 सेंटीमीटर। अब देखिएगा ये आ गया 15 सेंटीमीटर। बच्चों मुझे फाइंड आउट करना है, इस क्वेश्चन में मुझे क्वेश्चन दिया गया है फाइंड द पेरीमीटर ऑफ रोम्बस। व्हाट इज द फॉर्मूला टू फाइंड आउट द पेरीमीटर ऑफ रोम्बस, व्हाट इज द पेरीमीटर, बाउंड्री लेंथ, जैसा हमने पिछले क्वेश्चन में रेक्टेंगल में किया। तो स्क्वायर की सभी साइडें सेम होती है, तो इट विल बिकम 4 इनटू साइड।
बट मेरे पास साइड मेजर तो है नहीं, तो इसीलिए मैं ये सब काम कर रहा हूं और मैंने एक ट्रायंगल में, मैं इस ट्रायंगल में एंटर कर चुका हूं। अब इस ट्रायंगल में आप देखिएगा ये एंगल 90 डिग्री है, तो मेरे पास ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। इसमें आपको 90 डिग्री के सामने वाली जो साइड है दिस वन, ये आपके पास हाइपोटेन्यूज है, यानी कि आपके रोम्बस की जो साइड है वो इस ट्रायंगल की हाइपोटेन्यूज हो गई। अब आप हाइपोटेन्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं इजीली, परपेंडिकुलर और बेस इज गिवन, आप इसको परपेंडिकुलर मान लीजिए, इसको बेस, या फिर इसको बेस मान लीजिए, इसको परपेंडिकुलर, ओके? तो आप हाइपोटेन्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं। आप किसी भी ट्रायंगल में चले जाएं, इट विल बी सेम, जरूरी नहीं है आपको इसी ट्रायंगल में आना है, आप इस ट्रायंगल में आ सकते हैं, इसमें भी आ सकते हैं, इसमें भी आ सकते हैं, ओके? नाउ इन ट्रायंगल, कौन सी ट्रायंगल में आएंगे आप? ओबीसी, मैं ये वाला ट्रायंगल लेता हूं, ओबीसी ट्रायंगल में मैं एंटर हो गया, ओके? इन दिस ट्रायंगल एंटर हो गया मैं, यहां पे आपके पास ये हाइपोटेन्यूज है बीसी, तो सबसे पहले मैं पाइथागोरस थ्योरम लिखता हूं, अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है, एच स्क्वायर इज इक्वल टू पी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, ये होता है मेरे पास हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल टू परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर। तो हाइपोटेन्यूज आपके पास है बीसी, आप लिखेंगे बीसी स्क्वायर इज इक्वल टू 15 सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस 8 सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके? तो देखिए कंडीशन क्या बन जाएगी बच्चों आपके पास, बीसी स्क्वायर इज इक्वल टू 225 सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस 864 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बच्चों ये आपके पास यहां पे कंडीशन आ गई है, मैं थोड़ा सा इसको यहां सोल्व कर देता हूं, बीसी स्क्वायर इज इक्वल टू, सम करेंगे दोनों को आपके पास बन जाएगा 289 सेंटीमीटर स्क्वायर, सो बीसी स्क्वायर इज इक्वल टू आपके पास बन गया बच्चों। अब आपको देखना पड़ेगा 289 किसका स्क्वायर है, फैक्टर्स करिए, ओके? फैक्टर्स करेंगे आपको पता लग जाएगा बीसी स्क्वायर ऑफ 17, सो आपके पास बीसी आ गया 17 सेंटीमीटर, एंड ईच साइड ऑफ स्क्वायर इज इक्वल, ओके? ये प्रॉपर्टी है मेरे स्क्वायर रोम्बस का, सॉरी रोम्बस, सो आपके पास बीसी 17 आ गया, बीसी 17, तो दिस इज 17 सेंटीमीटर, this is 17 centimeter, this is 17 centimeter and this is also 17 centimeter हो गया, rhombus here एक साइड से नहीं थी, अब no problem, 4 into side, 4 into 17 centimeter, 68 centimeter is your perimeter of this rhombus, तो इस तरीके से आपको indirect way में Pythagoras theorem का use करना पड़ सकता है, okay? समझ गए आपको ये क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करिए फिर से देखिएगा और अच्छे से समझ लीजिएगा, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हम डिजाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेके आ रहा हूं कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस फ्रॉम अदर बुक्स और माय डिजाइन सम क्वेश्चंस, ओके? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे।